तो भाई देखते हैं डॉलर ढूंढ पाते नहीं। भाई ढूंढ रहे हैं, देखो कहाँ थे। हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस आज फिर से बहुत दिनों बाद व्लॉग बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि तो भाई अभी थोड़े दिनों में बोर्ड एग्जाम चालू हो जाएंगे, तो उस वजह से गैप मिला हुआ है अभी कुछ दिनों का घर पे ही पढ़ने के लिए। तो फ्री हूँ तो सोचा व्लॉगिंग कर लेते हैं। तो भाई सुबह उठ गए और फ्रेश वगैरह हो गए, और देखो मम्मी ने सबके लिए यहाँ पे मैगी बना दिया है। ये देखो मम्मी ने मेरे लिए मैगी बना दिया है, मम्मी भी खा रही है। और डॉलर यहाँ पे देखो सोया हुआ है। ये तो आलसी होता जा रहा है दिन प्रतिदिन बस पूरे दिन खाता है और सोता रहता है, इसको कोई काम ही नहीं है। और काम है ना, अभी इसको जो है सर्कस में भर्ती करवाएंगे। हाँ, इसको सर्कस में भर्ती करवा देते हैं, वहाँ पे पैसे कमा के देगा सबको, है ना। घर में बैठे बैठे आलसी हो गया है, आलसी डॉलर। अभी मैं जा रहा हूँ बैंक फिलहाल, क्योंकि भाई बैंक में बहुत ज़्यादा काम था। आपको पता है मैं 18 साल का हो गया, तो मेरे को डेबिट कार्ड के लिए पैन कार्ड वगैरह सब कुछ बनवाना था, तो सब कुछ कर दिया है। बस बैंक में आज छोटा सा काम है, वहाँ जाना है। उसके बाद जाना है पौधा लाने के लिए। पौधे हैं जो हम लेके आए थे, सूख रहे हैं, तो उनके लिए खाद लेके आना है। और बस फिर घर आ जाएंगे, तो चलते हैं। बैठा के रखा बैंक वालों ने हम दोनों को, क्या बताऊँ, ऐसी की तैसी हो गई। तो भाई ये देखो गेंदा के फूल कितने का है बताया तो। कितने का है? अच्छा 20 रुपये का ना। चल ठीक है। देखो मैं अनमोल सारा सामान लेके, अनमोल दिखा देगा, हाथ दे, पूरा हाथ फूल है हम दोनों को, इतना ज़्यादा सामान लेके आए भाई। बहुत टाइम हो गया, हम कम से कम 1.5 घंटे पहले गए थे, बैंक का काम करवा के आए, पौधे लेके आए, और फिर ये देख लो फल वगैरह खाद वगैरह सब लेके आए हैं। तो बस घर पहुंच के चलते हैं, सामान ले जाएगा अपने घर। गिरियो मत, बिस्किट भी डाल दे, पौधा दे दे। पौधा कहाँ पकड़ूँ मैं? दूसरे हाथ में, तीसरे हाथ ये देखो हाथ फुल, ये ले। अच्छा ये देखो इतना सामान ले गया था, अनमोल ने भी एक पौधा लिया अपने लिए गेंदे का। चल ठीक है। ठीक। तो भाई ये देखो केला लेके आए हैं। केला खाने के लिए नहीं है, इसका जो छिलका है ना, इसको यूज़ में लाएंगे, इसको मतलब पौधे के ऊपर डालने के लिए। तो फाइनली घर आ गए, और खिला दो, ये भी खाएगा। भाई काफ़ी थक गए, इतने देर बाद गए, सारा काम हो गया। अब डॉलर खाना भी खाएगा, इसके लिए दही भी लेके आ गए। सोया हुआ था, देखो अभी सो के उठा है आलसी। मैं बोली सुबह से बस सोया हुआ है, खाना वाना खाया नहीं कुछ। ये देखो लेकिन इसका तबीयत थोड़ा आज, कोई नहीं, भी खाना खाएगा ना ठीक हो जाएगा। के लिए खाना लेके आ गया, और इसको खाना नहीं खाना, देखो कैसे आके धूप में मुंह फेर के बैठा है कि नहीं खाऊंगा। इसको दही चावल अच्छा नहीं लगता, फिर भी दही चावल इसके लिए अच्छा रहता है खाने के लिए, डॉग्स के लिए। तो पापा यहाँ पे अपना लग गए गार्डनिंग के काम में। पापा तो बस फ्री टाइम में ही करते रहते हैं गार्डनिंग, को अच्छा लगता है गार्डनिंग करना। ये देखो तो भाई शाम हो गई अभी, और भाई मैं आपको पता है डॉलर के साथ तो छुपन छुपाई खेल रहा हूँ। ये देखो डॉलर काफ़ी थक गया है। आपने आज तक भी किसी कुत्ते को छुपन छुपाई खेलते हुए नहीं देखा होगा, लेकिन आज देखना है। देखो कैसे मेरे छुपन छुपाई खेलता है ना, सोचा आपको भी दिखाता हूँ कि कैसे खेलता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, और देखना कैसे ढूंढता है। जैसे मैं छुपूंगा ना, ये मेरे को ढूंढने लग जाएगा। शिवम भाई, तो भाई देखा कैसे, तो भाई आपने देखा होगा मैं कैसे छुपा और ढूंढा डॉलर ने। अब ये छुपेगा, और देखो देखना ये कैसे इसको ढूंढता है, ठीक है। तो एक काम कर, रुक जा, ये देखो और साथ खेलेगा। एक काम कर, तू बाहर जा, मैं इसको पकड़ता हूँ, छुप जा रहा हूँ लेके। चल ढूंढ जल्दी से बबला भैया को। किधर है बबला भैया? ये देखो भाई,
सबसे पहले बेड पे ही आता है देखने के लिए। किधर है बबला भैया? ढूंढ जल्दी ढूंढ। गैलरी में तो नहीं है, देख किधर है। ये देख रहा है कितनी ज़्यादा स्पीड में भाग रहा है ये। लाइट किधर है बबला भैया? ढूंढ जल्दी। ये देखो ये किचन, जल्दी ढूंढ जल्दी ढूंढ। बबला भैया कहाँ हैं? ये देखो ये कैसे ढूंढ रहे तावले की तरह। जल्दी ढूंढ, इस बार वो हार्ड जगह छुपा है कहीं तो इसको परेशानी हो रही। जल्दी बबला भैया डॉलर। ये ले लो भाई, कितनी स्पीड में ढूंढ रहा है, देखना इसे। जल्दी फुल पावर के साथ डॉलर ढूंढ। देखो बाहर बैल्कनी जा रहा है, ये देखो बैल्कनी में जा रहा है। ढूंढ डॉलर जल्दी ढूंढ। किधर है बबला भैया? जल्दी। किचन में भी नहीं है। ले कहाँ गया? जल्दी ढूंढ, जल्दी ढूंढ। ऊपर नहीं है। किधर है बबला भैया? किधर है? किधर है? सूंघ जल्दी। किधर गया रे बबला भैया? गायब हो गया। ढूंढ लिया। देखो ये ना इसके नीचे छुपा हुआ था और इसको ढूंढ लिया इसने, पता नहीं कैसे। मैंने वीडियो रिकॉर्डिंग ऑफ कर दी थी। चलो भाई एक लास्ट बार मैं और छुपता हूँ, उसके बाद देखते कि मेरे को ढूंढ पाता नहीं। तो भाई मेरा फ़ोन तो हो गया स्विच ऑफ वीडियो बनाते बनाते, तो मैं पापा के फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो। तो भाई मैं इसके अंदर छुप रहा हूँ, ये सबसे बढ़िया जगह है, डॉलर कभी नहीं ढूंढ पाएगा। ये देखो इसके अंदर डॉलर कभी नहीं ढूंढ पाएगा मेरे को। खोल दे। शिवम भैया कहाँ गया? देख ढूंढ तो, कहाँ गया? कहाँ गया शिवम भैया? भाई मैं सोच रहा था सबसे हार्ड जगह ये नहीं ढूंढ पाएगा, तुरंत ढूंढ लिया भाई। कैसे पता चला तेरे को? ओए कैसे? इसको कैसे पता चला कि मैं अंदर छुपा हूँ? भाई 2 मिनट में ढूंढ लिया। मैं सोचा सबसे हार्ड जगह नहीं ढूंढ भाई साहब, 2 मिनट में ढूंढ लिया। तो 1 मिनट मैंने सोचा सबसे हार्ड जगह है। देखो बॉक्स, पता नहीं इसने कैसे ढूंढ लिया यार, मेरे को ये यकीन समझ नहीं आ रहा कैसे ढूंढ लिया। तो भाई आपने देखा, मतलब मैं सोच रहा था कि टाइम लगेगा, इतनी हार्ड जगह छुपाता, उसने भाई साहब 1 मिनट भी नहीं, मतलब 10 सेकंड में ढूंढ लिया भाई। आते ही डायरेक्ट देख रहा है कि हाँ ये तो इसके अंदर है, देख लिया। लो पता नहीं भाई कौन सी पावर होती है इसके अंदर। तो अभी रात का टाइम हो गया भाई और मम्मी यहाँ पे देखो खाने की तैयारी में लग गई है, मतलब शाम के स्नैक्स की तैयारी कर रही है, रात नहीं हुई। ये देखो यहाँ पे मम्मी लिट्टी तल रही है, लिट्टी और चटनी की रात नहीं हुआ खाने में, क्या यही खाएंगे आज, लिट्टी और चटनी। बिहार में बहुत फेमस होता है लिट्टी चोखा, आपने नाम सुना ही होगा। तो वैसे ही होता है ये भी, लिट्टी और चटनी के साथ खाओ या किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। और ये देखो ये तो बैठ भी है खाने के लिए। और पापा भी ऑफिस चले गए हैं, उनको भी अभी थोड़ी देर में, और रात में चलेंगे खाना देने के लिए 9 बजे के करीब। तो नाइट वॉक भी हो जाती है इसी बहाने हमारी मस्त, क्योंकि जहाँ से पापा ऑफिस जाते हैं ना, रास्ता काफ़ी अच्छा है नाइट वॉक के लिए, तो काफ़ी मज़ा आता है। तो जा रहे हैं पापा को खाना देने। रात को ना नाइट वॉक करने में मज़ा आता है। पहुंच गए पापा के ऑफिस। पापा को खाना दे के आ गए हैं और भाई देखो और काफ़ी थक गए आज, और नाइट वॉक अच्छी हो गई। अब हम भी चलते हैं खाना खाते हैं। और भाई मम्मी को देखो जरा एक चीज़, पूरे दिनों में ना मतलब सामान बोलूँगा तो मम्मी को गुस्सा आएगा, पूरे दिन देखो सामान इधर से उधर। देखो अभी यहाँ पे अलग ही कुछ था, बेड अलग था, मम्मी ने हम जब तक गए चेंज सब कुछ। और भाई जरा यहाँ देखो इस रूम में, यहाँ पे टेबल नहीं था पहले, हमारे आते टेबल भी आ गया यहाँ। और फिर मम्मी बोलती है मेरे कमर में दर्द है। मम्मी लोगों को पता नहीं क्या है, एक जगह से इधर उधर सारा सामान पूरे दिन, कभी बेड इधर हो जाता है, कभी बेड इधर हो जाता है। उनको गुस्सा आ रहा है। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
Game over.